हाय गाइस, हम जा रहे हैं बनारस दर्शन के लिए, काशी विश्वनाथ। और फिर मेरा तो फिक्स है, मैं होटल में आई और मुझे तो नींद, मतलब मेरी नींद अलग ही नींद है वो। एक दो तो मैं कट भी गया, फिर हम लोग तुरंत आ गए गाइस गंगा आरती पे। यहाँ पे आपको थोड़ा सा मेरी आवाज़ नहीं सुनाई दे रही होगी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, और आप भीड़ तो खुद ही देख सकते हो। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था मुझे। और आप ये नोटिस कर रहे होगे यहाँ पे कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है यार, एकदम लाइटिंग्स है। और मैं मेन चीज़ बताती हूँ, सच बोल रही हूँ, मैं पहली बार आई हूँ गंगा आरती देखने, जबकि मैं 10 से 20 बार काशी विश्वनाथ गई हूँ। अब मैं आपको भी थोड़ा सा आरती दिखा देती हूँ। एंड गाइज आई एम वेरी वेरी सॉरी, क्योंकि मैं इसमें आवाज़ नहीं सुना सकती हूँ। अगर मैंने आवाज़ सुनाई तो ये वीडियो यूट्यूब डिलीट कर देगा। एंड यही वाली वीडियो मैंने, और भी इसमें बहुत सारी मेरे भाई की मस्ती के साथ थी, मैंने डाला था यूट्यूब पे, तो वो डिलीट हो गई थी क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा साउंड इफ़ेक्ट आ रहा था। और आपके लिए मैंने एक बार और ये वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ ज़रूर से लाइक करना। शायद अपनी आरती देख लोगे, फिर हमें मिला एक स्टैचू, और फिर हमने सोचा क्यों ना गौरांग को भी ये वाली कार में बैठाएं दे एक बार। और भाई इसका मज़ा देखो, मतलब ब्लैक थार में ये अलग ही बस उसका। यहाँ पे और भी सारे बच्चे थे, यहाँ पे जो रेड वाला है उतना अच्छा नहीं लग रहा था ये वाला कार। और गौरांग का देख भाई, गौरांग का देखो ज़रा। फिर गाइस मैं आ गई झूला झूलने। भाई आप लोग खुद ही देख सकते हो कितने ज़्यादा बड़े बड़े झूले भाई, ये इस गोला गोले वाला और ये वाला डायनासोर वाला। और ये तो इसमें जो भी चक्कर खा रहा है ना, ये एक लोग तो ऐसा ही चकरा रही हैं, ऐसा चकरा रही है कि मैं क्या ही बताऊँ। और मेरी आँखें, मतलब मेरी आँखों में देख सकते हो। तब से बाय बाय।